जय भारत डियर ऑलिंपियंस। सो आई होप यू आर डूइंग वेल और आपका प्रिपरेशन जो अच्छे से चल रहा होगा। लास्ट लेक्चर में हमने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो उसकी बात की। नाउ वी आर गोइंग टू प्रोसीड फॉर द नेक्स्ट ऑर्गेनल्स दैट इज गॉल्जी बॉडी। अगर हम गॉल्जी बॉडी की बात करें देन गॉल्जी बॉडी वॉज फर्स्ट ऑब्जर्व बाय अ साइंटिस्ट जॉर्ज, राइट? सो इट वॉज फर्स्ट ऑब्जर्व बाय अ जॉर्ज and morphological structure was given by Camillo Golgi, right? And Camillo Golgi basically studied on nerve cell of cat and barn owl, right? So basically Camillo Golgi studied the nerve cells or neuron of cat and barn owl, and he identified what Golgi body and gave a morphological structure of this organelles in detail, right? If we talk about the electron microscopic structure, that was given by Dalton and Felix, and that is why Golgi body is also known as Dalton complex. Okay, it is also known as lipochondria because it is related with the synthesis of lipid, particularly SER. It is also known as idiosome. Why it is called idiosome? This term is particularly related with the sperm. If we talk about the sperm, as we know that the sperm is a haploid cell, right? And it is differentiated into three parts. One is head, then the second one is middle part, and the last one is nothing but the long tail part, which is a cytoplasmic part, right? So basically this is a structure of sperm. If we talk about the head part, this much part is nothing but the head. In head part, there is a region, and that region contain a digestive enzyme or hydrolysis enzyme. That region is known as acrosome. What it is called? That region is known as acrosome. And this acrosome is formed by Golgi body, and that contain what? Digestive enzyme, or we can say that hydrolysis kind of enzyme. Okay, basically this acrosome helps the sperm to digest the outermost layer of ovum, which is basically a oval membrane, right? And that acrosome is nothing but what? It is a Golgi body. It is a modification of Golgi body which has many enzymes, right? Which can digest the outer layer of the ovum, and so that we can say that the nucleus can be transferred to the cytoplasmic region of the ovum. तो इसलिए ये जो acrosome जो है, that acrosome is also known as idiosome. उसको क्या बोलते हैं? Idiosome. Okay. Now, it is also known as Dalton's complex because ultrastructure jo hai, that was described by Dalton and Felix. It is also known as Golgi apparatus, and it is also known as dictyosome. Dictyosome term is particularly related with the plant, right? That we have already discussed when we studied about the plant cell. Okay. Golgi body is present in all eukaryotic cell. Sare eukaryotic cell mein Golgi body honge. Except mature mammalian RBC. Early stage में जब RBC develop होता है, that time it has what? Golgi body. लेकिन बाद में क्या हो जाएंगे? Wipe out हो जाएंगे. It is also absent in sieve tube. We know that the sieve tube is one of the component which form what? Phloem tissue, right? In phloem tissue is basically a vascular tissue present in the plant cell. That sieve tube is also do not have Golgi body. And spermatozoa, bryophytes and pteridophytes, right? Bryophytes and pteridophytes plant has spermatozoa, and that spermatozoa has been a reproduction. That spermatozoa, that is also a without Golgi body. So, three things happened. Kaun si? Ek jo hai wo kaun si? Immature mammalian RBC. दूसरा जो है, देयर इज सीव ट्यूब इन वास्कुलर प्लांट, पर्टिकुलरली इन फ्लोएम की बात करें हम यहाँ पे, एंड स्पर्मेटोजोआ, ब्रायोफाइट्स एंड टाइडोफाइट्स. ठीक है, इसमें हम ये बोल सकते हैं कि गोल्जी बॉडी नहीं होगा. अदर देन दैट, ऑल सेल हैज गोल्जी बॉडी. ओके, नाउ नेक्स्ट पॉइंट इज गोल्जी बॉडी इज पेरी न्यूक्लियर. बट ओबियस है, गोल्जी बॉडी जो है कैसी है? पेरी न्यूक्लियर. लेकिन ये किसको लागू पड़ रहा है? इट इज ओनली रिगार्डिंग वॉट? एनिमल सेल. इन केस ऑफ प्लांट सेल, गोल्जी बॉडी इज डिफ्यूज, इट इज स्कैटर्ड, इट इज फाउंड ऑल अराउंड इन द साइटोप्लाज्मिक पार्ट, राइट? सो गोल्जी बॉडी इज पेरी न्यूक्लियर, मीन्स क्लोजर टू द न्यूक्लियस इन पोजिशन. लेकिन किसकी बात कर रहे हैं हम? अबाउट एनिमल सेल. एंड इट इज स्कैटर्ड एंड डिफ्यूज इन अ प्लांट सेल. प्लांट सेल में वो कैसी होगी? स्कैटर्ड एंड डिफ्यूज. ओके,
their shape varies according to the functional state. अगर हम गोल्जी बॉडी की शेप की बात करें तो शेप जो है वो एक ही तरीके से नहीं हो सकता, राइट? इट कुड बी अ सिलेंड्रिकल फॉर्म, इट कुड बी अ फ्लैटेंड फॉर्म, ठीक है? दैट इज बेस्ड ऑन द फंक्शनल स्टेट ऑफ द सेल. सेल जो है वो कौन सा फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, कौन से स्टेट में है, राइट? कौन सी परिस्थिति में है, अकॉर्डिंगली द शेप ऑफ गोल्जी बॉडी विल बी वेरियस. ओके, एंड सो दिस ऑर्गेनल, ये अकेला ऐसा ऑर्गेनल्स है विच कैन शेप, विच कैन चेंज देयर शेप according to the function of cell. और इसलिए इस organelle को हम क्या बोल सकते हैं, pleomorphic. Pleo means many, morphic means morphological structure. Pleomorphic organelles. किसको बोलेंगे हम? Golgi body is a pleomorphic organelles because इसके बहुत सारे shapes हैं and that is based on state of functional state of the cell, right? चलिए, तो ये जो है हमने basic information ली, और भी आगे हम कई points जो discuss कर रहे हैं. So next point जो है, that is गोल्जी बॉडी इज बिगर इन साइज इन सेक्रेटरी सेल्स. जो सेक्रेटरी सेल्स होंगे उसमें गोल्जी बॉडी जो है कैसा होगा, लार्जर इन साइज. फॉर एग्जाम्पल गॉबलेट सेल, और गॉबलेट सेल का फंक्शन क्या होता है, गॉबलेट सेल बेसिकली रिलेटेड विद द सेक्रेशन ऑफ व्हाट, म्यूकस. वो क्या सेक्रेट कर रहा है, म्यूकस. तो सारे म्यूकस एपिथेलियम जो है वहां पर गॉबलेट सेल होंगे, और वो सेल जो है उसमें उसका फंक्शन क्या है, कंटिन्यूस सेक्रेशन, व्हाट, म्यूकस का, ठीक है? और वहां पे हम ये बोल सकते हैं कि गोल्जी बॉडी जो है इट इज लार्जर, इट इज स्मॉलर इन नॉन सेक्रेटरी सेल. जो सेल सेक्रेशन नहीं कर रहे हैं उसमें गोल्जी बॉडी जो है वो कैसा होगा, इट इज रिमेन स्मॉलर इन साइज. तो यहां पे हम किसकी बात कर रहे हैं, मसल सेल की, ठीक है? ओके, नंबर ऑफ गोल्जी बॉडी पर सेल दैट इज ऑल्सो वेरियस. हर एक सेल में गोल्जी बॉडी के नंबर फिक्स नहीं है, दैट इज ऑल्सो डिपेंडिंग अपॉन द फंक्शनल पैरामीटर ऑफ दैट पर्टिकुलर सेल. बट द एवरेज नंबर ऑफ गोल्जी बॉडी पर सेल इन ए प्लांट इज 10 to 20. प्लांट सेल में कितने होंगे, 10 से 20 क्या होंगे गोल्जी बॉडी, एंड ईच ऑफ द कॉम्प्लेक्स ऑफ गोल्जी बॉडी हैज 4 to 8 सिस्टर्नी, पाइलिंग ऑफ सिस्टर्नी, राइट? बट यहां पे एक एक्सेप्शनल केस हमको याद रखना है, दैट इज राइजोइडल सेल, राइजोइडल सेल ऑफ कारा. कारा जो है इट इज नथिंग बट द अल्गा, हम पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है? कारा जो है उसका एक सेल जो है इट इज ऑलमोस्ट 10 सेंटीमीटर लॉन्ग, ठीक है? और उसकी अगर हम बात करें, दैट सेल कंटेन 25,000 अप्रॉक्स, राइजोइडल सेल कंटेन 25,000 अप्रॉक्स गोल्जी बॉडी. राइजोइडल सेल जो है बेसिकली इट इज फॉर्म्ड इन द अल्गा, बट देयर स्ट्रक्चर इज लाइक अ रूट इन, वी कैन से दैट इन हायर प्लांट्स. हायर प्लांट्स में जैसे रूट होते हैं वैसा ये राइजोइडल स्ट्रक्चर है, राइट? तो हम ये बोल सकते हैं इट इज अ रूट टाइप, रूट लाइक, इट इज बेसिकली नॉट रूट, ठीक है? वो कैसा है, रूट लाइक स्ट्रक्चर है, जिसमें हम ये बोल सकते हैं कि गोल्जी बॉडी जो है वो हाईएस्ट नंबर में है, ठीक है? ओके, गोल्जी बॉडी हैज पोलारिटी, दैट इज अ कॉन्केव फेज एंड कॉन्वेक्स फेज. देखिए गोल्जी बॉडी जो है वो हम पढ़ चुके हैं, हमने स्ट्रक्चर भी बनाया है. आप ऐसे समझो कि ये सपोज जो है वो क्या है, दिस इज द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. ये कौन सा पार्ट है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. यहाँ पे सपोज कोई सिस्टर्नी है, और वो सिस्टर्नी जो है उसका क्या हो रहा है, फ्रेगमेंटेशन हो रहा है, उससे क्या डेवलप हो रहा है, वेसिकल. तो यहाँ पे सपोज मैं डेवलप कर रहा हूँ ये सारे जो हैं, इट इज नथिंग बट द वेसिकल्स विच इज सेपरेटेड फ्रॉम द सिस्टर्नी. उसकी सरफेस पे रिबोसोम्स है, ऐसा भी आप समझ लो. ओके, अब अगर हम बात करें तो ये जो वेसिकल्स हैं दे आर जॉइंट टूगेदर टू फॉर्म दिस काइंड ऑफ मेम्ब्रेन. ऐसे मेम्ब्रेन जो है वो फॉर्म होंगे, राइट? And that membrane is nothing but what? That membrane is nothing but the Golgi complex. ऐसे जो है वो structure जो है वो develop होंगे, ठीक है? चलिए, इस type के कुछ structure जो है वो develop हुए. अब Golgi body जो है उसमें आप ध्यान से देखिए कि ये जो part है, this part is concave part, right? This part is known as transphase, and this part is also known as maturation phase. ठीक है, तो गोल्जी बॉडी का कौन सा फेज, कॉनकेव फेज या फिर ट्रांस फेज या फिर मैच्योरेशन फेज, वो कहां पे रहेगा, दैट विल लाई टूवर्ड्स द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. यहां पे क्या होगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन. तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास हम ये बोल सकते हैं कि कौन सा फेज रहेगा, कॉनकेव फेज, ट्रांस फेज, या फिर उसको हम क्या बोल सकते हैं, मैच्योर फेज. ओके, दूसरा फेज जो है वो ये वाला है, दिस सरफेस, ठीक है? इसको हम क्या बोलेंगे, सिस फेज, ठीक है? या फिर वो है कैसा, इट इज अ कॉन्वेक्स फेज. और ये जो फेज है यहां पे गोल्जी बॉडी जो है वो फॉर्म हो रही है, एंड दैट इज बिकॉज इट इज नोन एज फॉर्मेटिव फेज. उसको हम क्या बोलेंगे, फॉर्मेटिव फेज. तो सीस फेज, कॉन्वेक्स फेज, फॉर्मेटिव फेज, दैट विल रिमेन टुवर्ड्स द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, एंड
कॉन्केव फेज, ट्रांस फेज, मैच्योरेशन फेज, दैट विल रिमेन टूवर्ड्स द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. तो यहाँ पे वेसिकल्स में जो भी मटेरियल जो है, दैट मटेरियल पास थ्रू दिस सिस्टर्नी एंड मॉडिफाइड, एंड अल्टीमेटली इट विल रिलीज इन फॉर्म ऑफ लार्ज वैक्यूल, एंड दिस लार्ज वैक्यूल इज नथिंग बट इट कैन एक्ट एज लाइसोसोम. तो ये वैक्यूल हो गया, और वो उसमें क्या होंगे, एंजाइम्स हो सकते हैं, उसमें क्या हो सकते हैं, हॉर्मोन भी हो सकते हैं. ओके, ये सारे जो हम फ्लैटेंड स्ट्रक्चर देख रहे हैं, दैट फ्लैटेंड स्ट्रक्चर इज नथिंग बट द सिस्टर्नी. ये सारे स्ट्रक्चर जो हैं, वो सारे स्ट्रक्चर जो हो क्या है, इट इज नथिंग बट द सिस्टर्नी. और हर एक जो सक्सेसिव सिस्टर्नी के बीच में जो हम गैप देख रहे हैं, ये वाला, राइट, दैट इज नोन एज इंटर सिस्टर्नी स्पेस. हम उसको क्या बोलेंगे, इंटर सिस्टर्नी स्पेस. तो ये पाइलिंग जो है उसको हम क्या बोलेंगे, ये पाइलिंग एक दूसरे के साथ कैसा है, कनेक्टेड है, लेकिन हर एक सक्सेसिव सिस्टर्नी के बीच में गैप है. दैट गैप इज नोन एज इंटर सिस्टर्नी गैप. क्या बोलेंगे हम उसको, इंटर सिस्टर्नी गैप. हर एक फ्लैटेंड स्ट्रक्चर जो है, दैट इज सिस्टर्नी. अब तीसरी बात याद रखो, पहली बात, हर एक फ्लैटेंड स्ट्रक्चर जो क्या है, सिस्टर्नी, और हर एक फ्लैटेंड स्ट्रक्चर के बीच में गैप है, और वो गैप जो क्या है, इंटर सिस्टर्नी स्पेस. अब दो सक्सेसिव सिस्टर्नी एक दूसरे के साथ अटैच है, देखिए ये वाले स्ट्रक्चर सारे, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे, इंटर सिस्टर्नी सेप्टम. उसको क्या बोलेंगे हम, इंटर सिस्टर्नी सेप्टम. तो जो हम ये बोले कि सब्सटेंस किस में, वेसिकल्स में, वो वेसिकल्स के ल्यूमेन में जो सब्सटेंस है, वो ये यहां पे सारी जगह पे इन ल्यूमेन ऑफ सिस्टर्नी ऑफ गॉल्जी बॉडी, उसमें क्या होगा, मॉडिफिकेशन होगा, और अल्टीमेटली वो मॉडिफिकेशन होके वैक्यूल में वो पैक हो जाएंगे और वहां से वो रिलीज हो जाएंगे. ठीक है, चलिए, तो यहां पे एक पार्ट कॉनकेव, एक पार्ट ट्रांसफेज, एक पार्ट मैच्योरेशन फेज, दूसरा पार्ट सिस फेज, कॉन्वेक्स फेज एंड फॉर्मेटिव फेज. तो ये दोनों फेज जो हैं वो अलग अलग है, एंड दैट इज व्हाई वी कैन से दैट द गोल्जी बॉडी शोज व्हाट, पोलारिटी, राइट. ओके, चलिए, पोलारिटी का मतलब क्या है, वापस जो है वो देख रहे हैं, ठीक है, डिटेल में. देखिए, कॉनकेव फेज is towards the cell membrane, concave phase is towards the cell membrane and is called maturation phase or trans phase, maturation phase or trans phase. Okay, convex phase, this phase remain towards the nucleus and is called formative phase or cis phase. उसको हम क्या बोलेंगे, formative phase या फिर cis phase. ठीक है, चलिए, protein to lipid ratio, हम ये जानते हैं कि गोल्जी बॉडी जो है, देर इज ऑल्सो फॉर्म बाय मेम्ब्रेन. और मैं जब प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़ा रहा था, तभी मैंने आपको बताया था कि सारे मेम्ब्रेन जो है, इट इज लाइक अ प्लाज्मा मेम्ब्रेन विथ स्मॉल वेरिएशंस. ठीक है, तो यहां पे इस मेम्ब्रेन में, मतलब सिस्टर्नी की अगर हम बात करें, तो यहां पे प्रोटीन लिपिड रेशियो कितना है, 3:2. ठीक है, तो प्रोटीन लिपिड रेशियो जो है वो भी आपको याद रखना है. कौन से मेम्ब्रेन की हम बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं सिस्टर्नी मेम्ब्रेन, किसका, गोल्जी बॉडी का. उसमें प्रोटीन लिपिड रेशियो कितना होगा, 3:2. ओके, चलिए, गोल्जी बॉडी गेट्स स्टेन. गोल्जी बॉडी को अगर आपको स्टेन करना है, तो आप जो स्टेन यूज कर सकते हैं, वो स्टेन जो कौन सा है, सुदान 3. कौन सा है स्टेन, सुदान 3. ये भी जो है वो आपको पर्टिकुलरली याद रखना है. चलिए, तो ये सारे हमने फीचर जो देखे. नेक्स्ट जो फीचर है, दैट इज मेन, अगर हम बात करें फॉस्फोलिपिड, क्योंकि मेम्ब्रेन है तो उसमें फॉस्फोलिपिड होगा. मेन फॉस्फोलिपिड प्रेजेंट इन गोल्जी बॉडी इज सेफेलिन एंड लेसिथिन. हम ऐसे चार टाइप के हम लिपिड जो पढ़ चुके हैं, कहाँ पे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, उसमें से दो ये थे, कौन कौन से, सेफेलिन एंड लेसिथिन. तो यहाँ पे भी अगर हम बात करें, तो एक गोल्जी बॉडी जो है, इट इज अ मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर एंड इट इज ऑल्सो मेड अप ऑफ फॉस्फोलिपिड एंड बायलर ऑफ प्रोटीन. लेकिन यहाँ पे जो फॉस्फोलिपिड है, उसका पर्टिकुलर टाइप आपको याद रखना है, वो टाइप कौन सा है, सेफेलिन एंड लेसिथिन. कौन सा है, सेफेलिन एंड लेसिथिन. ओके, नाउ मेन एंजाइम इन गोल्जी बॉडी इज न्यूक्लियोसाइड डाइफॉस्फेटेज. ठीक है, यहां पे एंजाइम कौन सा है, न्यूक्लियोसाइड डाइफॉस्फेटेज. ओके, अब कई बार क्या होता है कि एंजाइम जो है, उसका जो नॉमेनक्लेचर है, उसमें एक पार्ट ये भी है कि एंजाइम का नॉमेनक्लेचर जो है, दैट इज बेस्ड ऑन अ सबस्ट्रेट ऑन विच दैट एंजाइम एक्ट ऑन. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, प्रोटीन के डाइजेशन के लिए एंजाइम कौन सा होगा, प्रोटीएज. लिपिड के लिए लाइपेज. तो यहाँ पे एंजाइम का नाम क्या है, न्यूक्लियोसाइड डाइफॉस्फेटेज. ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं पहले इसके सबस्ट्रेट की बात करूँ, इस एंजाइम का सबस्ट्रेट जो है वो क्या होगा, वो होगा न्यूक्लियोसाइड
डाइफॉस्फेट, ये इसका सबस्ट्रेट होगा. क्या होगा? न्यूक्लियोसाइड डाइफॉस्फेट. अब न्यूक्लियोसाइड डाइफॉस्फेट का अगर हम स्ट्रक्चर बनाएं तो उसमें क्या होगा, ये एक पेंटो शुगर होगा, ठीक है. यहाँ पे जो है वो क्या हो सकता है, यहाँ पे हो सकता है नाइट्रोजन बेस. और फिफ्थ कार्बन पे अगर हम बात करें तो वहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हो सकते हैं फॉस्फेट वन एंड फॉस्फेट टू, ठीक है. तो दो फॉस्फेट है, पेंटो शुगर है, ठीक है. और यहाँ पे क्या है, नाइट्रोजन बेस है. और तो इसलिए ये जो न्यूक्लियोसाइड डाइफॉस्फेट जो है वो न्यूक्लियोसाइड डाइफॉस्फेट के साथ अगर रिएक्शन में एक और सब्सट्रेट आ जाए, कौन सा, H2O, ठीक है. तो ये H2O जो है वो क्या करेगा, दैट H2O ब्रेक दिस बॉन्ड बिटवीन द फॉस्फेट. और उससे डेवलप क्या होगा, उससे ये जो डेवलप होगा वो क्या होगा, न्यूक्लियोटाइड डेवलप हो जाएगा. क्या हो जाएगा, अब डाइफॉस्फेट नहीं होगा क्योंकि एक फॉस्फेट जो क्या हो गया, रिलीज. तो न्यूक्लियोटाइड प्लस क्या रिलीज होगा, फॉस्फेट. क्या रिलीज होगा, न्यूक्लियोटाइड प्लस फॉस्फेट. तो H2O जो है दैट यूज टू ब्रेक डाउन बॉन्ड बिटवीन द टू सक्सेसिव फॉस्फेट, दो सक्सेसिव फॉस्फेट के बीच में जो केमिकल बॉन्ड है वो ब्रेक हो जाएगा. तो इससे क्या बन जाएगा, न्यूक्लियोटाइड और फॉस्फेट जो है दैट विल सेट फ्री. तो यहां पे ये पूरी प्रोसेस में जो एंजाइम वर्क कर रहा है वो एंजाइम जो है वो कौन सा है, तो वो एंजाइम है ये वाला, कौन सा, न्यूक्लियोसाइड डाइफॉस्फेटेज, ठीक है. और ऐसे बहुत सारे रिएक्शन जो है वो गोल्जी बॉडी की सरफेस पे हो रहा है, राइट. ओके, नाउ नेक्स्ट पॉइंट जो है, देयर इज अ क्लियर साइटोप्लाज्म, देयर इज अ क्लियर साइटोप्लाज्मिक एरिया अराउंड द गोल्जी बॉडी विच इज विदाउट ऑर्गेनल्स, ठीक है. तो यहाँ पे अगर मैं गोल्जी बॉडी जो है बनाऊं, तो ये सपोज आप ऐसा समझ लो कि ये जो है वो कौन सा फेज है, दिस इज द सीज फेज, सिंपल फॉर्म में बनाते हैं, और ये ट्रांस फेज है, ठीक है. अब गोल्जी बॉडी जो है उसके आसपास बहुत सारा साइटोप्लाज्म ऐसा है कि वो एकदम क्रिस्टल क्लियर है, उसमें कोई भी ऑर्गेनल्स जो है वो नहीं है. तो गोल्जी बॉडी के आसपास जो साइटोप्लाज्मिक पार्ट है दैट इज विदाउट ऑर्गेनल्स, और वो साइटोप्लाज्मिक पार्ट जो है उसको हम क्या बोलेंगे, वो साइटोप्लाज्मिक पार्ट जो है उसको हम बोलेंगे जोन ऑफ एक्सक्लूजन. उसको हम क्या बोलेंगे, जोन ऑफ एक्सक्लूजन, क्योंकि वहां पे कोई भी मेम्ब्रेनस बाउंड स्ट्रक्चर, कोई भी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर नहीं है. तो गोल्जी बॉडी जो है उसके आसपास का जो पार्ट है इट इज मेड अप ऑफ साइटोमेट्रिक्स या फिर साइटोसॉल, और वो क्लियर है एकदम, ठीक है. तो वहां पे कोई ऑर्गेनल्स नहीं है, और वो एरिया जहां पे ऑर्गेनल्स नहीं है उसको हम क्या बोलेंगे, जोन ऑफ एक्सक्लूजन. क्या बोलेंगे, जोन ऑफ एक्सक्लूजन. ओके, नाउ द टाइप ऑफ सिक्रीशन विच इज सिक्रीटेड बाय द गोल्जी बॉडी. तो यहां पे दो टाइप के सिक्रीशन हो रहे हैं, टू वेज ऑफ सिक्रीशन. अब वो डिपेंड करता है कि वो सेल कौन सा फंक्शन कर रहा है, ठीक है. अब अगर हम कोई ऐसे सब्सटेंस की बात करें कि जिसके हमको कंटिन्यूअस रिक्वायरमेंट है, तो उसका सिक्रेशन कैसा होगा, कंटिन्यूअस. फॉर एग्जांपल एंटीबॉडी, ठीक है. तो एंटीबॉडी का सिक्रेशन जो है दैट इज कंटिन्यूअस सिक्रेशन विच इज डन बाय गोल्जी बॉडी. लेकिन अगर हम एंजाइम की बात करें, लेकिन अगर हम बात करें हॉर्मोन्स की, तो उसकी कंटिन्यूअस रिक्वायरमेंट नहीं है, तो उसका सिक्रेशन जो गोल्जी बॉडी कंटिन्यूअस नहीं करेगा, इट इज अ डिसकंटिन्यूअस सिक्रेशन, ठीक है. तो कंटिन्यूअस सिक्रेशन किसका, जिसकी रिक्वायरमेंट कॉन्स्टेंट है, और वो किसकी रिक्वायरमेंट है, एंटीबॉडी की, ठीक है. चलिए, तो पहला जो है दैट इज कंटिन्यूअस, और इसका एग्जांपल क्या है, एंटीबॉडी आर सिक्रीटेड कंटिन्यूअसली. एंटीबॉडी की रिक्वायरमेंट जो कंटिन्यूअसली है, ठीक है, बॉडी को, तो इसलिए वो जो गोल्जी बॉडी का सिक्रीशन है वो कैसा है, कंटिन्यूअस. दूसरी अगर हम बात करें डिसकंटिन्यूअस सिक्रीशन, और उसका एग्जांपल क्या है, एंजाइम्स एंड डाइजेस्टिव जूसेस. तो एंजाइम्स और डाइजेस्टिव जूसेस है, उसकी रिक्वायरमेंट ऑल द टाइम नहीं हो सकती, राइट. देयर इज अ सिचुएशन व्हेन इट इज रिक्वायर्ड, और तभी वो सिक्रेट जो है वो होगा, ठीक है. लेकिन एंटीबॉडी की रिक्वायरमेंट उसकी कंटिन्यूअस रिक्वायरमेंट है, ठीक है. चलिए, एक पॉइंट जो मैंने पहले भी पढ़ा चुका हूं मैं आपको, GERL सिस्टम, ठीक है. GERL सिस्टम इज नथिंग, G स्टैंड फॉर गोल्जी बॉडी, ER स्टैंड फॉर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, and L stand for lysosome, right? So it is Golgi body endoplasmic reticulum lysosomal system. तो हम ये पढ़ चुके हैं कि जो endoplasmic reticulum का जो cisterni है, that will undergoes a fragmentation process and it form vesicles. That vesicles join together to form what? सीज फेज ऑफ गोल्जी बॉडी. और फिर वो गोल्जी बॉडी में जो भी सब्सटेंस है वो मॉडिफाइड होंगे एंड इट विल रिलीज इन फॉर्म ऑफ वैक्यूल, ठीक है.
वो बन जाएगा लाइसोसोम। तो ये तीनों कैसे हैं, कनेक्टेड है, ठीक है। अगर हम इसमें से लाइसोसोम को निकाल दें, क्योंकि वो तो लास्ट स्ट्रक्चर है, क्लोजली कनेक्टेड कौन है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड गॉल्जी बॉडी, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे GER सिस्टम। ये GER का मतलब क्या है, गोल्गी एसोसिएटेड ER, ऐसी ER जो किससे क्लोजली कनेक्टेड है, गॉल्जी बॉडी से, और वो कौन सा होगा, सिस्टर्नी, या फिर हम ये बोल सकते हैं RER विच इज स्टडीड विद व्हाट, रिबोसोम्स। इसका मतलब ये नहीं है कि स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं है कनेक्टेड है, लेकिन ज्यादा कौन सी है, RER, ठीक है। चलिए, तो आई होप कि ये लेक्चर जो है वो आपको पसंद आया होगा। इफ यस, तो आप अपने दूसरे फ्रेंड्स जो है उसके साथ ये शेयर कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, क्योंकि जो अच्छे लेवल का कंटेंट है, जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड है कंटेंट, जो रिजल्ट ओरिएंटेड कंटेंट है, और जो आपके अच्छे मार्क्स के लिए ज़रूरी है, वो सब तक पहुँचना चाहिए, ठीक है। थैंक यू सो मच, लव यू ऑल, स्टे ट्यून, विद्यार्थी देवो भव, जय भारत।